बारिश हो रही है रेलिंग मतलब और ज़्यादा ऊंचा करना चाहिए, ये कमर तक है दिक्कत जाता है। अब हमारी गाड़ी पीछे का यहाँ जा इसके तुम तो पड़ती फेंका लगा के ज़्यादा तो पानी ना मारा जो गंदा लगा था गंदा नहीं है, एकदम नीट एंड क्लीन हो। ये है नहीं इधर पे तो बुलाओ। वो पाठक जी क्यों कहाँ जा रहे हैं? वो तो क्या लगता है सब निकलता है फिर एक ही साथ उधर ही चल जाएंगे तो क्या हो जाएगा?